प्रदेश दर्शन हाजिर है खबरों के साथ। जिले के बढ़वा स्थित रेलवे स्टेशन से करीब 3 किलोमीटर दूर ग्राम सिरलाई पंचायत के समीप रेलवे पटरी पर 3 हिस्सों में कटा एक शव मिला। बताया जा रहा है कि ट्रेन में कटने से युवक की मौत हुई है। बढ़वा पुलिस थाने के एसआई सुनील जामले घटनास्थल पर पहुंचे। वहीं रेलवे विभाग के मोहम्मद इलियास कुरैशी भी मौके पर पहुंचे। उन्होंने कहा कि ट्रेन 9:45 महू के लिए गुजरी थी। शायद इसी ट्रेन की चपेट में आने से मौत हुई है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। आप देख रहे हैं जिला चीफ ब्यूरो अफगान खान की रिपोर्ट। सबसे एक सूचना मिली थी कि कोई ट्रैक पे अज्ञात डेड बॉडी ट्रेन से टकरा कर कट गई है और उसके हमने मार्ग पंजीबद्ध करके उसको जांच में लिया है और उसकी तलाश कर रहे हैं कि उसके घर परिवार और सर क्या उम्मीद जताई जा सकती है? तो रेल एक्सीडेंट है अभी तो प्रथम दृष्टया लग रहा है, बाकी जांच में पता चलेगा क्या है।